बदलते हुए मौसम में अक्सर खांसी की समस्या हो जाती है। तो खांसी की समस्या आप अगर दूर करना चाहते हो अपने घर में तो बहुत ही आसान तरीके से दूर कर सकते हो, क्योंकि खांसी की जो समस्या होती है अगर आप उसको नहीं ठीक करते हो समय से तो वो आपकी जो समस्या है वो बढ़ जाती है, आपके शरीर के अंदर भयंकर से भयंकर रोग उत्पन्न होने की संभावना होती है। तो कोई भी चीज़ है वो थोड़ा सा अगर हमारे बॉडी के अंदर हमको तकलीफ देती है तो उनको सही करना हमारा फर्ज होता है कि हम उनको जल्दी सही कर लें, नहीं तो वो बड़े रोग में बदल जाती हैं। तो ऐसी ही खांसी है। खांसी जब आती है आप लोग जानते हो कि रात रात लोग सो नहीं पाते, रात को नींद भी टूट जाती है और कितनी ज़्यादा समस्या होती है खांसी में, पूरा शरीर हिल जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि आप अपने घर में ही इस खांसी को ठीक करें, आपको कोई दवा या कोई भी मेडिसिन वगैरह लेने की आवश्यकता ना पड़े, डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़े, क्योंकि छोटी छोटी जो समस्या होती है घर में अक्सर हो जाती है जब बदलते हुए मौसम में, जैसे कि अभी चेंज हो रहा मौसम, तो बच्चों को थोड़ा बहुत खांसी आने लगती है, बड़ों को आने लगती है, तो आप आसान तरीके से इनको अपने घर में ही ठीक कर सकते हो। चलिए आइए शुरू करते हैं वीडियो और आपको बताते हैं कि आप अपने घर में ही खांसी को कैसे ठीक करेंगे। जुकाम खांसी जो ठंडा गर्म से हो जाता है, इनको ठीक करने का उपाय। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगेगा, पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन हेल्थ से रिलेटेड और ब्यूटी से रिलेटेड आपको वीडियो हमारे चैनल पे मिलती रहे। जब भी हम वीडियो लेके आएँ तो आपको नोटिफिकेशन मेरा मिल जाए। तो फ्रेंड्स खांसी को ठीक करने के लिए सबसे अच्छा उपाय, तो सबसे पहले अच्छा उपाय हम आपको बता देते हैं कि आप जो सौंठ होता है, सौंठ जो अदरक होता है उसी को सुखा के सोंठ बनता है। तो अगर आप तुरंत ही खाना चाहते हो तो अदरक को कूच करके गुड़ में मिला के खा सकते हो। जैसे बड़े लोग हैं तो बड़े लोग जो है अदरक को कूट करके गुड़ में मिला के इसको खा लें। इसको ज़्यादा आपको असर कब पड़ेगा? रात में जब भी आप खाना पीना खा लें, खाना पीना खाने के बाद आप अदरक में गुड़ मिला के खा लें। खाने के बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है और इसको खाना कैसे, दांत से नहीं खाना। इसको आपको जैसे अदरक में आपने गुड़ मिलाया, उसका गोली तैयार किया जैसे टॉफ़ी की तरह, मुंह में डाल के इसका चूसना है आपको। थोड़ी देर तक चूस के उसका जो अर्क होता है गले के अंदर धीरे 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 आपके जाना है। बच्चों को भी इसी तरीके से आप टॉफ़ी के तरीके से बना के पकड़ा दीजिए, उनसे बोल दीजिए कि जैसे टॉफ़ी चूसी जाती है उसी तरह से चूसिए, उसके बाद पानी नहीं पिलाना है। ये बहुत ही आराम देगा आपको। और दूसरा, आप अगर बना के स्टोर करके इसको रखना चाहते हैं महीना 15 दिन के लिए, तो इसको आप सोंठ के साथ बनाइए, क्योंकि अदरक जो होता है वो कूट के आप बनाएंगे तो ख़राब हो जाएगा। तो इसमें आपको सोंठ लेना होगा। सोंठ का आप पाउडर बना लीजिए। सोंठ का आपको पाउडर बनाना है। आपको सोंठ का पाउडर बनाने के बाद आपको लेना है गुड़। जैसे आपने 250 ग्राम गुड़ लिया है तो 25 ग्राम या 20 ग्राम आपको सोंठ लेना है, उस सोंठ का पाउडर बनाना है। दोनों को आपस में मिक्स करना है। थोड़ा सा 2 से 3 चम्मच उसमें देसी घी डाल लीजिए, अगर समझिए तो डाल लीजिए, आपको पसंद हो तो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। उसको बना के, देसी घी डालने से इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आ जाएगा। तो बच्चे बड़े सभी लोग बहुत प्रेम से इसको खा लेंगे। एक प्रकार से लड्डू तैयार हो जाएगा। तो इसको जो है तीनों चीज़ों को मिक्स करिए। मिक्स करके इतनी छोटी छोटी सी टाफी की तरह गोलियां बना के आप किसी भी डिब्बे में, किसी कंटेनर में आप भर के इसको रख दीजिए। अब ये आपका 1 महीने 2 महीने के लिए आप बना सकते हो, स्टोर करके रख सकते हो। ये जल्दी आपका खराब होने वाला नहीं है। जब भी खांसी की समस्या जिनको भी घर में लगती हो, रात में सोते समय आप दे दीजिए। आपको अगर आवश्यकता पड़ती है, दिन में बहुत ज़्यादा खांसी आ रही तो दिन में भी आप इसको खाना खाने के बाद अपने मुंह में डाल लीजिए, लेकिन इसको चूसिए। लेकिन इसको चूसने के बाद आपको आधा घंटा 1 घंटे तक पानी वगैरह कुछ भी खाना पीना नहीं है, पानी नहीं पीना है। सबसे अच्छा समय इसका जो होता है वो रात का ही होता है, क्योंकि रात में आप सो जाते हो तो बहुत आराम करता है। अगर आप इसको रात में मुंह में डालेंगे, धीरे धीरे चूसेंगे, जिससे टॉफ़ी चूसी जाती है, वो अर्ग आपके गले में जाएगा तो आपको बहुत ही राहत मिलेगा। बहुत ज़्यादा आपको खांसी आ रही, बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही, अचानक से आप लड्डू नहीं बना सके हो, या आपके पास घर में उस समय आपको गुड़ नहीं मिल रहा, नहीं है। अदरक सभी के घर में चाय में डाला जाता है। अगर आपके फ्रिज में, आपके घर में कहीं अदरक रखा हुआ है तो थोड़ा सा अदरक लीजिए, उसको आप कूट कर मतलब मुंह में डालिए। उसका अर्घ आप धीरे धीरे उसको पूछिए दांत से, और उसका अर्घ आप गले में जाने दीजिए। बस तुरंत ही आपको राहत मिल जाएगा। अगर खांसी से तुरंत राहत पाना हो, आपको बहुत ही ज़्यादा खांसी आ रही है, जब खांसी आती है तो ऐसा होता कि ऐसा क्या मिल जाए तो हमारी खांसी तुरंत सही हो जाए। तो अदरक अगर कूच के आप थोड़ी सी अदरक कूच के खाएंगे, उसका अर्घ आपके गले में जाएगा तो तुरंत आपके खांसी जो है कम हो जाएगी। इसी तरह से अगर आप अदरक आपको नहीं है, गुड़ आपके घर में है, तो गुड़ से भी खांसी सही होती है। मतलब अचानक आपको खांसी अगर आने लगी, आप सोच रहे हैं कि हम क्या करें, कैसे करें कि हमारी खांसी जो है कम हो जाए, तो आप इतना सा गुड़ लीजिए, मुंह में डालिए, इसको चूसिए धीरे धीरे, उसका अर्घ गले में जाने दीजिए।
तो उससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगा। लेकिन जो आपका जो मैंने ये लड्डू बताया है, इसको खाने से क्या होगा कि धीरे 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 आपकी खांसी एकदम जड़ से खत्म हो जाएगी। चाहे तो आप लड्डू बना कर रख लीजिए, चाहे तो आप गुड़ अदरक डेली ही, जैसे बच्चे हैं तो उनके लिए आप बना के रखेंगे तभी खाएंगे। सोंठ वाला, गुड़ वाला, देसी घी वाला ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि वो टेस्ट के साथ ही कोई भी चीज़ खाते हैं, ऐसे नहीं खाते हैं। बड़ों के लिए तो अदरक कूच करके आप उसी के साथ गुड़ मिला के तुरंत ही खा सकते हो। लड्डू बनाना चाहते हो तो आपको मैंने दोनों तरीका बता दिया है, आप स्टोर करके रख लीजिए, रोज़ रोज़ की झंझट नहीं। अगर आप तुरंत ये जो अदरक है गुड़ को मिला के खाना चाहते हैं तो तुरंत मिला के खा सकते हो। और आपको जकड़न बहुत ज़्यादा है, आपको खांसी आ रही, जुकाम है, जकड़न है, तो आप जो काली मिर्च होता है, काली मिर्च लीजिए, तुलसी का पत्ती लीजिए, थोड़ी सी चाय की पत्ती लीजिए, आप ये सारी चीज़ें डाल के, गुड़ लीजिए, लौंग लीजिए, 2 से 3 लौंग का लीजिए, ये सारी चीज़ें डाल के आप इसका जो है काढ़ा बनाइए। जैसे 1 गिलास पानी आप रखिए, पकते पकते आधा हो जाए, फिर इसको छान करके आपको धीमे धीमे गुनगुना मतलब गरम गरम धीमे धीमे आपको पीना है। इससे भी आपका जो जकड़न है, अंदर से जो आपकी शरीर जकड़ा हुआ है, ठंडक आपके अंदर समा गई है, या आपको खांसी की समस्या है, तो धीरे धीरे आपको ये सही हो जाएगा। सुबह आपको ये डेली पीना, जब तक कि आपकी जकड़न की जो समस्या है या सांस लेने में आपको दिक्कत हो रही है, ये सारी समस्याएं इससे भी ठीक हो जाती है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आप लोगों से फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।